समीन कराम हर साल चौदह फरवरी को दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों बिलखसूस मगरबी ममालिक में वेलेंटाइन डे मनाया जाता है इस मौके पर मोहब्बत करने वालों के दरमियान मिठाइयों फूलों और हर तरह के तहफ का तबादला होता है ये सब कुछ नसरानी पादरी वेलेंटाइन की याद में होता है जिनके नाम के साथ उस दिन को मौसम किया गया आदाद शुमार के मुताबिक हर साल वेलेंटाइन डे पर मुबारकबाद के पंद्रह करोड़ के करीब कार्ड का तबादला होता है कार्ड बेचने के हवाले से क्रिसमस के बाद यह दूसरा बड़ा मौका होता है वेलेंटाइन डे के पीछे क्या कहानी है आइए इस हवाले कदीम रोमन जमाने से लेकर विक्टोरियन दौर तक नजर डालते हैं कैथोलिक चर्च की तारीख में कम से कम तीन मुख्तलिफ अफराद हैं जिनके नाम या थे और उन तमाम ने ही अपने नजरियात और के खातर जान दी एक दास्तान ये है की तीसरी सदी ईस्वी में जब रोमी बादशाह को जंग के लिए लश्कर तैयार करने में मुश्किल हुई तो उसने उसकी वजुहत का पता लगाया बादशाह को मालूम हुआ की शादी लोग अपने अहलूयाल और घर बार छोड़कर जंग में चलने के लिए तैयार नहीं हैं तो उन्होंने शादी पर पाबंदी लगा दी लेकिन वेलेंटाइन पदरी ने उस शाही हुक्मनामे के खिलाफ वर्जी करते हुए न सिर्फ खुद खुफिया शादी रचा ली बल्कि और लोगों की शादियां भी कराने लगा जब बादशाह को मालूम हुआ तो उसने वेलेंटाइन को गिरफ्तार किया और 14 फरवरी को उसे फांसी दे दी तहम दीगर दस्ताने ये बताती है की वेलेंटाइन को इस वजह से कतल किया गया की उसने मसीहियों को रोमियों की जेलों से फरार करवाने में मदद की कोशिश की थी जहां उन मसीहियों को मारपीट और तशद का निशाना बनाया जाता था तीसरी कहानी यह है के जेल में कैद पादरी वेलेंटाइन को कैद खाने के जेलर की कम उम्र बेटी से मोहब्बत हो गई जो जेल में उससे मिलने आया करती थी फांसी पाने से कबल उसने जेलर की बेटी को खत लिखा जिसके आखिर में लिखा तुम्हारा वेलेंटाइन ये वाकया चौदह फरवरी दो सौ सत्तर ईस्वी का है ये तरीका बाद में मोहब्बत करने वालों में रिवाज पा गया और वो आज तक इस दिन मोहब्बत के इजहार के लिए काट का तबादला करते हैं तमाम इन तमाम कहानियों के बावजूद वेलेंटाइन डे की हकीकत आज तक पुरसरार ही समझी जाती है बाज लोगों के नजदीक प्रेमियों का दिन मनाने के लिए 14 फरवरी की तारीख इसलिए मुतन की गई कि ये वेलेंटाइन की मौत का दिन है ताहम एक दूसरी रिवायत के मुताबिक इसको फरवरी के वस्त में मनाने की वजह यह है कि रोमी 15 फरवरी को अपने एक देवता के नाम पर सालाना मेले का इनका करते थे लिहाजा कलेसा ने इस तारीख को एक नई मुनासिबत के साथ मरबूत कर दिया और इसे देवता के तस्वुर ऐसी आजाद करके मसीही पस में वजह कर दिया सामी ने कराम जैसा कि हम जानते हैं कि इस्लाम वेलेंटाइन डे जैसी रस्म रिवाज और बिदत की बिल्कुल इजाज़त नहीं देता क्योंकि इस दिन बहुत सी बहनें और बेटियां गैर मर्दों से मुलाकातें करती हैं और उनकी इज्जतें पमाल हो जाती है इसलिए मुसलमानों से गुजारिश है कि वेलेंटाइन डे मनाने की बजाय यम हया मनाएं ताकि तमाम मुसलमान बहन बेटियां किसी भी गलत रास्ते से बच सकें और उनकी इज्जतें महफूज हों